बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो हमारे पास ये आई है मशीन, ये है चिप्स बनाने वाली। तो इसमें जो मसला आया था, ये बिल्कुल डेड ऑप्शन थी इसकी। कस्टमर लेके आया, उसने कहा कि ये चलती हुई बंद हो गई है। तो जो मैंने इसका फॉल्ट निकाला है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पे इसका जो मसला आया था। ये इसका बोर्ड है जो इसका लगा हुआ है, टाइमिंग सिस्टम है इसके अंदर। और ये इसकी जो है डिस्प्ले है, जो यहाँ से जो आप टाइम एडजस्ट कर सकते हैं इसमें ऑयल वगैरह डाल के। उसके बाद आलू वगैरह डाल के चिप्स बनाने के लिए। तो इसमें जो मसला था, इसका एक सेंसर होता है नीचे जो उड़ गया था। उसकी लीड जो आ रही है, ये आ रही है लीड, ये वाली ये है, और ये आ रही है डायरेक्टली अंदर जा रही है। ये था इसका जो आप देख रहे हैं, ये उड़ गया था। तो ये हमने दोबारा फिर इसका जो नया रिप्लेस किया है ना, ये लगाया है। इसमें आप कोशिश किया करें कि जो लगाना है, तो इसमें ये होता तो इसका 220 का ही है, लेकिन इसमें आप जो टेम्परेचर होता है ना, उसका आप ज़रूर नोट किया करें। 220 भी होता है, 180 भी होता है, 250 भी होता है, 250। तो इसमें जो लगा हुआ था वो था 180 सी का। तो मैंने इसमें तकरीबन लगा दिया है 210 का, क्योंकि जो मार्केट में अवेलेबल है ज़ाहिर उसका 10-20% आपको ज़्यादा लगाने चाहिए। अगर सेम वैल्यू लगाएंगे तो हो सकता है कि कुछ दिन के बाद कस्टमर फिर वापस लेके आए कि ये फिर उड़ जाएगा। तो कहाँ लगा था ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं इसको ओपन करूँगा, ये आ गया, ये ओपन हो गया। इसमें ये लगा हुआ है, ये देख रहे हैं आप, ये चीज़ लगी हुई है इसकी। ये जब आप खोलेंगे तो पहले सबसे पहले आप बाहर से आप चेक कर लें। ये तो मैंने पूरा इसका निज़ाम खोला है, बहुत टाइम लगा है इसको खोलने में। तो पहले आप बाहर से मैंने आपको निशानदेही कर दिया है कि वो आप तारें वगैरह जो है ना, वहाँ से आप चेक कर लें। इसके ये दोनों जो जा रहे हैं सीधे बाहर जा रहे हैं, बोर्ड में जा रहे हैं, वहाँ से आप चेक कर लें। अगर वहाँ पे ये मीटर में शो करेगा, शॉर्ट शो करेगा, तो ठीक ओके है। ये लगा हुआ है यहाँ पे, ये देख रहे हैं, ये यहाँ पे लगा हुआ है। जब इसका टेम्परेचर आप बहुत ज़्यादा लगा देते हैं तो उस सूरत में ये उड़ जाता है, डेड हो जाए। जब ये डेड हो जाएगा तो ये लाइन पे, डायरेक्ट लाइन पे लगा हुआ है, ये बाहर से लाइन आ रही है ना 220, उस पर लाइन पे लगा हुआ है, ये डेड हो जाता है। और ये आपने यहाँ से पेज इसका खोल के इसको रिप्लेस कर देना है। तो मैंने इसको जो है ना ये रिप्लेस कर दिया है, दूसरा लगा दिया है। 210 में मैंने लगा दिया है। पहले जो लगा हुआ था वो लगा हुआ था 180 सी लगा हुआ था, मैंने 210 का लगा दिया है ताकि 30% ज़्यादा हो। क्योंकि मार्केट में जो अवेलेबल है ये एक नंबर चीज़ तो मिलती नहीं है, जो भी मिलता है वो 2 नंबर ही होता है। और ज़ाहिर है आप सेम वैल्यू को लगाएंगे तो हो सकता है कि 2 दिन 4 दिन के बाद फिर कस्टमर वापस लेगा। आप ऐसा करें 220 का लगा दें या 250 का लगा दें, वो भी लग जाएगा। क्योंकि ये तरीक़ाकार लोगों को पता नहीं होता ना कि इस्तेमाल का टाइम ज़्यादा रखना है, कम रखना है, कितना ऑयल डाला है, कितने चिप्स आपने डाले, आलू डाले हैं, उसके हिसाब से अगर तजर्बा है तो फिर तो ये उड़ता ही नहीं है, कभी ख़राब ही नहीं होता। तो जब ज़्यादा टाइम रखते हैं और उधर ऑयल कम होता है तो उस सूरत में ये ज़्यादा हीट होकर ये उड़ जाता है। ये देख रहे हैं, ये देख रहे हैं, ये आजकल ये शीशे में लगा हुआ है, ये स्प्रिंग ऑयल लगा हुआ है तो जो गर्म होता है। तो ऑन करके मैं आपको दिखा देता हूँ इसका। ये आ गया, इसमें इन्होंने मोटर भी लगाई है ताकि हवा, ये देख रहे हैं आप, ये लगी है मोटर। तो मैं यहाँ से अभी ये ऑन करूँगा, ये ऑन हो। और यहाँ पे ये इसका स्विच है, ये आपने आवाज़ सुनी है टोन की, यहाँ से आपने फिर इसको स्टार्ट करना है। ये देख रहे हैं आप, ये स्टार्ट हो गया। अभी आगे आपने जो टाइम रखना है, यहाँ से टाइम एडजस्ट करके तो फिर ओके कर दें। यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये लिखा हुआ है, यहाँ से आप ऑफ़ कर दें। ये इसका जो है ना, ये मोटर लगी है ताकि गर्म हवा जो है ना नीचे जाए और जो अंदर की हिफाजती जो है ज़्यादा हीट है उसको आउट ऑफ बाहर निकाल दें। तो ये था, आपके सामने है, मैंने ये दे दी है।
कोशिश किया करें कि इसकी जो ये ना ये लीड आ रही है इस मॉडल की, बाकी मॉडल अलग अलग हैं। इस मॉडल की ये देखना है, ये लीड है और ये एक डायरेक्टली ये जो अंदर जा रही है नीचे ये इधर जा रही है, इस स्विच के पास जा रही है। आपने यहाँ से ये स्विच को ओपन करके पहले स्विच को चेक कर लेना है कि ये स्विच तो नहीं डैमेज। अगर ये स्विच ठीक है तो फिर डायरेक्टली ये तार डायरेक्टली जो है ना आप देख रहे हैं ये सीधी अंदर जा रही है। और वो जो फ्यूज़ है जो ये लगा हुआ है ये एक टेम्परेचर होता है जो एक हद तक इसको चलाता है और उसके बाद डेड भी हो जाता है। आप यहाँ से ये इसको चेंज कर लें बस, और इसमें कोई मसला प्रॉब्लम नहीं आती। ये यहाँ से ये डायरेक्टली ये है। अगर यहाँ से आपने चेक कर लिया ये दोनों को, अगर ये डेड है तो आपका मसला क्लियर हो गया कि आपने इसको चेंज करना है। बाकी ये बोर्ड लगा हुआ है, ये आईसी वगैरह है, बाकी आपने किसी चीज़ को नहीं छेड़ना, ऐसे रहने देना है। तो ये था जो मैंने आपको शेयर किया मूवी। इंशाल्लाह मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें और साथ दोस्तों को भी शेयर किया करें, ताकि ऐसे वाला अगर कोई ब्रांडेड जो है आपके पास घर में है, कोई मसला आता है। कई दफ़ा ये होता है कि जो आप मैकेनिक के पास लेके जाते हैं ये नई चीज़ है तो उसको भी समझ नहीं आती। तो आपको बता दिया है कि इसके बोर्ड में इतना फॉल्ट नहीं आता। ज़्यादातर इसका हीट जो होता है ये थर्मिस्टर जो है, ये थर्मिस्टर ये ज़्यादातर इसका डैमेज होता है। ये भी होता है और एक इसके अंदर और लगा हुआ है वो भी होता है, लेकिन ये ज़्यादातर इसका कंप्लेंट ज़्यादा आई है। तो दोस्तों ने काफ़ी कहा कि भाई ये चिप्स बनाने वाली मशीन अक्सर ख़राब होती है तो उसकी समझ नहीं आती। तो मैंने आपसे ये आज ये मूवी बनाई है, आप उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। ये वाला मॉडल जो है ये आपके सामने है, मॉडल मैं नीचे क्रिस्प में इसको बता दूँगा। तो इंशाल्लाह मूवी आपको पसंद आएगी। तो ये काफ़ी दिनों के बाद मैंने अपलोड कर रहा हूँ, तो इंशाल्लाह आप ज़रूर अपलोड करता रहूँगा। मुझे दोस्तों घर की चीज़ें जो हैं जो ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक हैं उनका मुझे बहुत शौक़ है, उनको चेक करने का, रिपेयर करने का बचपन से मुझे शौक़ है। ये चीज़ें जो है ना इसमें क्या मसला है ये सारा ट्रेस करने का मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। तो इंशाल्लाह मूवी आपको पसंद आएगी। अपना ख्याल रखें। आजकल तो ये कोरोना वाला मर्ज़ आया हुआ है, अल्लाह पाक हर मुसलमान हर इंसान को बचाए इस मर्ज़ से, और अल्लाह पाक ये जो हम पर हम मुसीबत आई हुई है ये दूर करे, दरगुज़र करे अल्लाह पाक। तो मूवी कोशिश करें पूरे देखा करें ताकि पूरी आपको इसकी समझ आ जाए जो जो इसका है। तो बाकी इजी है, यहाँ से आप टाइम एडजस्ट कर सकते हैं। ये लिखा हुआ है सारा, कोई मसला नहीं है। मैं हाँ मैट है, ये सारा लिखा हुआ है चेक फ़िश, ये फ़िश का भी है। अपने फ़िश यानी मछली आपने डालनी है तो यहाँ से आपने इसका टाइम एडजस्ट करना है। तो इतना मुश्किल काम नहीं है, इसको यूज़ में भी आप कर सकते हैं। अगर यूज़ का आपको पता ना हो तो इंशाल्लाह नेक्स्ट मूवी मैं इसके इस्तेमाल की बता दूंगा कि भाई इसमें कितना ऑयल चाहिए, कितने चिप्स चाहिए, यानी आलू वगैरह कितने आपने काट के डालने हैं उसके हिसाब से। तो उम्मीद है दोस्तों, ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह पाक ये जो कोरोना का मर्ज़ आया अल्लाह पाक जल्दी ज़मीन से उठा ले। हर बंदा परेशान है और कोशिश है आप लोग कोशिश करें कि शाम को आप बेशक आप घर ही रहें, घर से बाहर मत निकलें, क्योंकि जो हुकूमत पाकिस्तान और जो भी ये जिस मुल्क की हुकूमत कह रही है आपका काम है उनकी बात माननी चाहिए, घर से बाहर न निकलें। दिन बात के लिए बहुत है, जो चीज़ ख़रीदनी है दिन को आप ख़रीद लिया करें। तो ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।